अगर आपके पास Realme Narzo 60 या 60 Pro है तो उसके अंदर आप रिंगटोन को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। रिंगटोन को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फर्स्ट टाइम फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, ऑप्शन शो हो जाएगा साउंड एंड वाइब्रेट, इस पर टैप कर लेना है। आपको थोड़े से नीचे आने के बाद ऑप्शन शो हो जाएगा रिंगटोन का, इस पर टैप कर लेना है। तो यहाँ पर आपको सिस्टम रिंगटोन चाहिए तो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर ये Realme की है, ये रियल टोन है, आप देख सकते हो। बाकी आप और भी लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सिम 1 सिम 2 का ऑप्शन होता है, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। अगर आपके पास डुअल सिम है तो आप डुअल सिम में भी कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर सिम 1 में कर देता हूँ। उसके बाद आप नीचे जाओगे, बहुत सारी टोन शो होंगी आपको, तो आप कोई भी सुन सकते हो और लगा सकते हो। उसके बाद आपने कोई चीज़ डाउनलोड कर रखी है, आपने अपना फेवरेट सॉन्ग डाउनलोड कर रखा है, वो लगाना है, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, ऑन दिस डिवाइस। जैसे पे टैप करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पे खाली एक ही गाना डाउनलोड है, क्योंकि ये तो हमारा Realme का, ये हमेशा के लिए हमारे फ़ोन में ही होता है। तो हम यहाँ पर इस पर टैप कर लेंगे और बैक कर देंगे। बैक कर देंगे तो आप देखोगे यहाँ पर ये सेट हो चुकी है। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर रिंगटोन को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।